हेलो गाइस। हमारी दूसरी वीडियो है कि कल तुम तेरे को मैं जाऊंगा गाल लेने। बाइक में बैठते हैं। कोई खरीदना गाड़ी खरीदना है। बहुत पैसा है, बहुत पैसा है। बोलना हमारा गाड़ी खरीदने लगता हूँ। आज चुके हैं अपन गाड़ी खरीदने। चल की गाड़ी खरीद लेता हूँ। देख कौन सी गाड़ी खरीदें। ये फ्लिपकार्ट अम्ब्रेला और चार्जर खरीद लेते हैं भाई। छोटे से जैसे जाते हैं नहीं खरीद लेते हैं। अब गाड़ी की देख के चलेंगे ये वाला अपन। अपनी मेहनत से पैसे कहाँ कमा लेंगे पैसे। जैसे मैंने कहा आपकी पैसे इसके बाद चला भी नहीं सकते। भाई तो बढ़ रही है भाई क्या ही से। भाई कभी से थोड़ा कलर नहीं करते हैं। कलर कलर अच्छी लगी। फिर लगेगा तो सर्विस भी लगेगा। देखो भाई चार्जर लगवा दूंगा भाई तुम भयंकर गाड़ी लगेगी हमारी। गाड़ी तो लग रही है। बच्चे भाई बच्चे गाड़ी तो भाई लग रही है। ड्रिप भी भयंकर ही मार रही है। ये देखो बाहर से ये चलते हैं पुलिस स्टेशन में। जल्दी चले जाओ आपसे। आगे क्या हो रहा है। ये ले भाई इतनी भयंकर गाड़ी है कि ट्रक को उतार डाला इसने। आराम से निकाल देती भाई बच्ची है। यार ये क्या हो रहा है। गाड़ी स्पीड है भाई इसकी। कंट्रोल से बाहर है गाड़ी। कंट्रोल से बाहर की गाड़ी को अपन उतर जाते हैं और अब चलते हैं पुलिस स्टेशन के अंदर। पहले मैं आपको पूरा पुलिस स्टेशन दिखाऊंगा।
देखो, मैं भाई पूरे हर लोग को अपने कर सकता हूँ। कैसे अपन देखो ना, ये देखो, ये बटन आ रहा है, ये दबाओ। पिक्चर निकाल लिया मैंने। रुक, तुझे अभी बताता हूँ। हाथ ऊपर करो। भागो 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 भागो। भागो भागो भागो। पकड़ो, लश्कर न जाने पाए। हो गई ना हवा टाइट। भाई पुलिस इतनी ज्यादा पुलिस लग चुकी है भाई, एक गोली घंटे से। मैंने पूरा सिस्टम लगा रखा है पुलिस का। और तो ये मैं करती हूँ वैसे। वो होती थी और मैं करती हूँ वैसे। अरे भाई कहाँ जा रहा है? जल्दी कर जल्दी कर। अभी तो ढूंढ रही रहती है बस, दूसरी कहीं नहीं। भाई वो बच्चे कहाँ जाएंगे पता नहीं है। वो बच्चे भाई निकल के आ जाते हैं भाई, वो बस निकलते हैं। अब वो बच्चे भाई, उनसे बच्चे पुलिस के बच्चे भाई। ऐसे लोगों को नहीं दिख रहा है भाई ये। लेकिन वही है। जारी दिन तक आई नहीं थी भाई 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 भाई